टाइपिंग कैसे करें। ठीक है, तो अगर आप एकदम फ्रेशर हैं, अभी तक आपने कीबोर्ड को टच भी नहीं किया, देखा भी नहीं कीबोर्ड की तरफ, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मैं आपको एसएससी सीजीएल के लिए टाइपिंग सीरीज बना देता हूं एक। ठीक है, अब टाइपिंग सीरीज में क्या होगा दोस्तों, टाइपिंग सीरीज में यही होगा कि मैं आपको पूरा बताऊंगा कैसे आपको बैठना है टाइपिंग करने के लिए, कितनी ऊंचाई पे आपको कीबोर्ड रखना होगा और कैसे आपको सामने देख करके टाइपिंग करनी होगी। ये सब चीजें मैं आपको एकदम जीरो से बताऊंगा। तो अगर आप रेडी है टाइपिंग करने के लिए और आप मेरे से टाइपिंग सीखना चाहते हैं और वो भी आप 1.5 महीने के अंदर आप 35 क्रॉस स्पीड करना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। तो कितने ऐसे लोग हैं जो पहली बार एग्जाम देंगे एसएससीजीएल की, मतलब टाइपिंग की, और कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने पहले एग्जाम दे ली लेकिन वो किसी वजह से क्वालिफाई नहीं हो पाए, या तो उनसे टाइपिंग नहीं हुई या वहां पे कीबोर्ड खराब था या कुछ भी। अगर डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि इस वजह से हमारी रह गई थी। मैं